हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज मैंने वड़ा पाव बनाया और बनाना का जूस। तो मेरे हस्बैंड का रिव्यू ये था कि तुम ठेला लगा लो और पाव भाजी बेचो। तो मुझे लग रहा है अब मुझे ठेला लगाना चाहिए और पाव भाजी बेचनी चाहिए, क्योंकि इसमें ज़्यादा फ़ायदा रहेगा। घर पे खिला के कोई फ़ायदा नहीं मिलता है। तो इसलिए मैं सोच रही हूँ आगे से ठेला लगाऊँ और पाव भाजी बेचूँ। थैंक यू।